हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार दोस्तों। स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल में। आज हम कफ यानी खांसी के बारे में बात करेंगे। खांसी को ही इंग्लिश में कफ कहते हैं। कफ से जो मुख्य रूप से अफेक्टेड एरिया होता है वो हमारी गला होती है, जिसमें फारेंजाइटिस, लारेंजाइटिस और ब्रोंकाइटिस हो सकती है। फारेंजाइटिस में हमारे गले में कांटे की तरह चुभती है। कोई भी सामान अगर हम खाते हैं तो हमें दर्द का काफ़ी सामना करना पड़ता है। और लारेंजाइटिस में हमारी जो आवाज़ होती है वो धीमी होती है और हमें बोलने में असहज महसूस होती है। ब्रोंकाइटिस में हमारी सांस फूलती है और हम कोई भी काम करते हैं तो हमें सांस लेने में कठिनाई होती है। इसके अलावा ये था कि कफ या खांसी से मुख्य रूप से अफेक्टेड एरिया यही होती है। अगर हम इसके कुछ दिशा निर्देश की बात करें, की सावधानियों की बात करें, तो हमें 2 से 3 बार दिन में भाप का इस्तेमाल करना चाहिए, जिसमें आप विक्स का भाप ले सकते हैं या बेंजोइन का इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर हम बात करें अगले, तो हमें नमक पानी से गलाला कर सकते हैं। और अगर हम हार्ड ड्रिंक का इस्तेमाल करते हैं तो काफ़ी जैसे कॉफ़ी या टी, तो हम इसको दिन में 2 या 3 बार इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपको अत्यधिक कफ या खांसी है तो आप बेड रेस्ट ले सकते हैं। साथ ही अगर स्मोकिंग करते हैं तो आप स्मोकिंग से दूर रहें और आप लोजेंस का इस्तेमाल कर सकते हैं, जैसे स्ट्रेप्सिल का इस्तेमाल कर सकते हैं, जो हमारे गले के लिए काफ़ी अच्छी होती है। अगर आपको खांसी, कफ या छींक ज़्यादा आ रही है तो आप रुमाल का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके काफ़ी एडवांस वर्जन है, तो आप लोग ध्यान से देखिए। अगर हम ड्रग ट्रीटमेंट की बात करें तो रेस्पिरेटरी एंटीबायोटिक में हमको देना चाहिए ओडोक्सिल 500 mg सुबह शाम, यानी बीडी 2 बार देना चाहिए। अगर ये देना नहीं चाहते हैं तो इसके अलावा आप एल्सिन 500 mg का इस्तेमाल कर सकते हैं सुबह शाम, या इसके अलावा इरिथ्रोसिन सुबह शाम दे सकते हैं। अगर हम कफ सप्रेसेंट की बात करें तो सिरप में ग्रिलिंटस 1 टेबल स्पून दिन में 3 बार दे सकते हैं, या आप कैप्सूल बेंजपल का इस्तेमाल सुबह शाम कर सकते हैं, या इसके अलावा सिरप रेसवास 1 टेबल स्पून का इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपका जो कफ है फीवर के साथ है तो आप टैबलेट क्रोसिन का इस्तेमाल कर सकते हैं, 1 टैबलेट सुबह और शाम। यदि आपका जो कॉमन कोल्ड की शिकायत है साथ में, तो आप रिलीफ 1 गोली दिन में 3 बार इस्तेमाल कर सकते हैं। यदि आपको साथ ही बॉडी पेन है तो आप NSAID का इस्तेमाल कर सकते हैं, जिसमें टैबलेट डिस्प्रिन 1 गोली सुबह शाम हो सकता है। यदि आपको अकस्मात रिनोचिल है तो आप ब्रोंकोडायलेटर का इस्तेमाल कर सकते हैं, जिसमें टैबलेट एस्थालिन 4 mg हो सकता है सुबह शाम दोपहर, या इसके अलावा डेरिफाइलिन 150 mg रेटेड सुबह शाम का इस्तेमाल कर सकते हैं। साथ ही आप एस्थालिन या ब्यूटीकार्ट का इस्तेमाल इमरजेंसी के तौर पर या जब भी ज़रूरत हो तो कर सकते हैं। साथ ही अगर आपको एक्सपोरेंट की ज़रूरत है तो एक्सपोरेंट देना चाहिए, जिसमें आपको एविल एक्सपोरेंट हो सकता है। इसमें 1 टेबल स्पून दिन में सुबह शाम का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा आप टैबलेट ब्रोमहेक्सिन 8 mg का इस्तेमाल दिन में 3 बार कर सकते हैं। अगर चॉइस ऑफ एंटीबायोटिक आप लोग अपने अपने हिसाब से कर सकते हैं, जो भी डॉक्टर होते हैं अपने हिसाब से एंटीबायोटिक का इस्तेमाल करते हैं। तो यहाँ पर देखिए, जैसे अगर हल्का सा इन्फेक्शन है तो आप टेट्रासाइक्लिन, सेफ्ट्रॉन, एरिथ्रोमाइसिन या एम्पिसिलिन, एमॉक्सिसिलिन, जेंटामाइसिन का इस्तेमाल करते हैं। फिर भी अगर अत्यधिक इन्फेक्शन हो तो पेनिसिलिन, रेक्सोथ्रोमाइसिन, सेफेलोस्पिरिन और अथवा लीवोफ्लॉक्सासिन का इस्तेमाल किया जाता है। यदि इससे आपको खांसी में राहत नहीं मिलती है तो आप क्या करेंगे, 3 दिन तक दवा चलाने के बाद अगर आपको खांसी कंट्रोल नहीं होती है तो आप कैप्सूल
सेप्टिल 500 mg दिन में सुबह दोपहर शाम चलाएंगे। और इसके साथ ही टैबलेट वाइसलोन यानी प्रेडनिसोलोन 5 mg दिन में सुबह दोपहर शाम इसका इस्तेमाल करना चाहिए। यदि इससे भी कोई रिस्पांस नहीं मिलती है तो आप इन्वेस्टिगेशन के लिए रिक्वायर कर सकते हैं, जिसमें हीमोग्लोबिन हो सकता है, WBC हो सकता है, इस्नोफिल ESR की जांच करवानी चाहिए। साथ ही एक्सरे करवानी चाहिए TB की जांच के लिए, और निमोनिया की जांच करवाना चाहिए, ब्लड शुगर की जांच करवाना चाहिए, HIV टेस्ट करवाना चाहिए, और बलगम की जांच करवाना चाहिए, साथ ही कल्चर का। साथ ही स्पायरोमेट्री का इस्तेमाल स्पायरोमेट्री की जांच करवाना चाहिए। यदि आपका इसिनोफिलिया ज़्यादा बढ़ गया है तो आप टैबलेट हेट्राजॉन 1 गोली सुबह दोपहर शाम का इस्तेमाल करना चाहिए 21 दिन तक। इसके साथ आपको वाइसलोन 1 गोली 15 दिन तक इस्तेमाल करना चाहिए, जिससे आपका इसिनोफिलिया आपका कंट्रोल किया जा सके। हमें ज़रूरत क्यों पड़ी है कि एक्सरे करवाया जाए? अगर आपको लगता है कि एक्सरे करवाया जाए तो आपके को कुछ इंडिकेशन दिए जा रहे हैं जिसमें से आपका ज़रूरत है। जैसे अगर कफ 15 दिन से अधिक आ रहा है, चेस्ट में पेन है, सांस लेने पर आवाज़ आ रही है, और आपका जो वेट है वो घट रहा है, और हेमियोफाइटिसिस यानी बलगम में खून आ रहा है, एंटीबायोटिक का कोई रिस्पांस नहीं मिल रहा है, और HIV पॉजिटिव पेशेंट को कफ और फीवर अत्यधिक आता है, तो हमें ये इंडिकेशन दिया जाता है कि आपको एक्सरे ज़रूर करवाना चाहिए।